अभी मैं आपको बताने जा रही हूँ हार्ट साउंड, मीन्स हमारे कौन कौन से हार्ट साउंड होते हैं, नॉर्मल हार्ट साउंड, और वो कैसे जनरेट होते हैं ये हमें देखना है। तो सबसे पहले हमें पता है कि हमारे दो हार्ट साउंड होते हैं नॉर्मल, स्पेसिफिकली S1 एंड S2 जो होता है। S1 हमारा क्या होता है, लब होता है, और दूसरा हमारा क्या होता है, डब होता है। तो अगर कोई स्टेथोस्कोप की मदद से हार्ट साउंड सुनता है तो उसको लब डब की आवाज़ सुनाई देगी, मतलब कि S1 और S2 की आवाज़ सुनाई देगी। ठीक है, इसको याद करने का तरीका कैसे करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको एक मेमोरी ट्रिक दे रही हूँ। ट्राई माई एप्पल, एप्पल हम सभी ने खाया ना, एप्पल पाई, ठीक है। ट्राई माई एप्पल पाई, ठीक है, ऐसे आपको याद करना है। अब मैं ये बताऊंगी कैसे होता है। जो हमारा S1 साउंड होता है, S1 हार्ट साउंड मीन्स लब हार्ट साउंड, यहाँ पे मैं L लिख रही हूँ ब्रैकेट में, ठीक है। S1 हार्ट साउंड, ये मिटा इसलिए ले रही हूँ ताकि आपको समझाना है मुझे, ठीक है। लब हार्ट साउंड हमारा कैसे जनरेट होता है, क्लोजिंग ऑफ दी AV वॉल्व। आपको पता है ये दो हमारी क्या है, AV वॉल्व है, ठीक है। अगर आपको मेरा पूरा सर्कुलेशन वाला वीडियो देखना है तो आप वो भी देख सकते हैं, ठीक है। AV वॉल्व, ठीक है, ये हमारी राइट है और ये हमारी क्या है, लेफ्ट AV वॉल्व है। तो जब हमारा ब्लड राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम से वेंट्रिकल्स में आता है, उसके बाद हमारी वॉल्व क्या होती है, क्लोज हो जाती है। तो जब हमारी वॉल्व क्लोज होती हैं, बंद होती हैं, तो जो आवाज़ आती है उसको हम क्या बोलते हैं, लब साउंड बोलते हैं, या फिर हम उसको S1 साउंड बोलेंगे। अब मैंने ट्राई माई क्यों बोला है, क्योंकि हमारा राइट एट्रियम, राइट AV वॉल्व को क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड बोलते हैं। समझ में आ गया होगा, इसको क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड बोलते हैं, और लेफ्ट वाले को हम क्या बोलते हैं, बाइकस्पिड बोलते हैं। तो T फॉर ट्राई, ठीक है, एंड M फॉर T फॉर ट्राई, ट्राई मीन्स ट्राइकस्पिड, ठीक है, एंड M स्टैंड फॉर मिट्रल, ठीक है। मिट्रल होता है ना हमारी मिट्रल, इधर लेफ्ट AV वॉल्व हमारी क्या होती है, मिट्रल होती है। So whenever there is a closing of the tricuspid and mitral valve, it generate our S1 sound। बहुत इजी से समझ में आ गया। S1 साउंड कहाँ से जनरेट होता है, राइट AV वॉल्व, लेफ्ट AV वॉल्व, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड और मिट्रल बोलते हैं। जब क्लोज होती है क्या जनरेट करती है, S1 जनरेट करती है, ठीक है। इतना समझ। एप्पल पाई, एप्पल पाई से क्या होता है, यहाँ पे हमारी आयोटिक है, यहाँ पे हमारी पल्मोनरी वॉल्व है। तो जब हमारी आयोटिक और पल्मोनरी वॉल्व क्लोज होती है तो क्या जनरेट करेगी, हमारी S2 साउंड जनरेट करेगी, जिसको हम क्या बोलते हैं, डब बोलते हैं। कौन क्लोज हो रहा है, कौन क्लोज हो रहा है, क्लोजिंग ऑफ आयोटिक एंड पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। पल्मोनरी और आयोटिक के क्लोज होने पे क्या होगा, S2 जनरेट होगा, और हमारा क्या है, ट्राइकस्पिड और मिट्रल की क्लोजिंग पे कौन जनरेट होगा, S1 जनरेट होगा, ठीक है। तो ये आपको ट्रिक समझ में आ गई होगी हार्ट साउंड की, नॉर्मल हार्ट साउंड की। नॉर्मल हमारे दो हार्ट साउंड होते हैं, दैट इज योर S1 एंड S2। और ट्राई माई एप्पल पाई से आपको याद रखना है, ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल जब आगे के दो क्लोज हो रहे हैं वो क्या जनरेट करते हैं, S1 साउंड जनरेट करते हैं। माई एप्पल, ठीक है। और उसके बाद हमारा नेक्स्ट है एप्पल पाई, आयोटिक और पल्मोनरी जो हमारा क्लोज होता है तो हमारा S2 जनरेट करता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया हो, होप्स तो आपको हार्ट साउंड भी समझ में आ गए होंगे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, कीप शेयरिंग।